दोस्तों आप लोगों ने जब भी सड़कों पर कार्स या बाइक्स को देखा होगा तो ये नोटिस किया होगा कि इनके सारे टायर्स हमेशा रोड के कांटेक्ट में होते हैं। पर जब भी आपने ट्रक या कंटेनर को देखा होगा तो इसमें हमेशा ये दो टायर ऊपर की ओर लिफ्ट हुए होते हैं। पर भाई साहब सवाल तो ये आता है कि आखिरकार ऐसा होता क्यों है। तो आगे सब कुछ बताएंगे, पर इससे पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। तो आपको जानकर हैरानी होगी कि जो एक्सेल इन टायर को ऊपर लिफ्ट करता है उस ट्रक का ड्राइवर इन्हें ऊपर या नीचे लिफ्ट कर सकता है। पर ड्राइवर इन टायर को तभी डाउन करते हैं जब ट्रक में ज्यादा लोड होता है, जिससे हर टायर पर बराबर लोड आ सके। और ट्रक और कंटेनर के खाली होने पर वापस ड्राइवर इन टायर को ऊपर की ओर लिफ्ट कर देता है, जिससे ट्रक का फ्यूल भी कम यूज होता है और टायर भी ज्यादा समय तक चल सके।